अब इंसानों से ज्यादा जानवरों के करीब आने लगी हूँ, क्योंकि इनकी जो मासूम सी शक्ल होती है ना, उनके पीछे दो चेहरे नहीं होते। ना इन्हें वफादारी सिखाने की जरूरत पड़ती है और ना ही प्यार का जवाब प्यार से देने की। और सबसे खूबसूरत बात बताऊं, जानवरों के दिलों में ना दिमाग नहीं होता,